हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अक्षय श्रीवास्तव। स्वागत है आपका अक्षय बॉक्स के एक और वीडियो। तो गाइस, आज हम हाइड एंड सीक खेलने वाले हैं फ्री फायर। तो गाइस प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि विदाउट कमेंट्री होने वाली है, क्योंकि मैं अपने फ्रेंड से बात करने वाला हूँ। हेलो यश। हाँ यश, मैं वीडियो बना रहा हूँ। हेलो। ओह, ढूंढ लिया गाइस। अब मेरी बारी है। तू चुप। अरे यश, ये नहीं है। यश छुपने वाला नहीं मार सकता। छुपने वाला नहीं मार सकता। ये रूल है, छुपने वाला नहीं मार सकता। बेटा मुझे पता है तू कहाँ है। हेलो, हेलो। मैंने तुझे ढूंढ लिया, मार डालो। और रुक जाना। चल अब तू ढूंढ। रुक जाना, मेरे को कॉल आया। ठीक है अक्षर। हेलो हेलो। हेलो। हेलो बोल तो रहा हूँ। अब मैसेज आ रही है के लिए। हेलो। हेलो बोलते जाना। तुम्हारी पेशाब बंद तुम्हारी। अब तुम ऐसा करना, कहाँ जाओगे? ऑटो में बैठना। ऑटो में बैठने के बाद तुम जाना वहाँ पे। कहाँ पे? जयेंद्रगंज चौराहे पे। वहाँ तुम्हें 6 लड़की बनी मिलेंगी। अरे मेरा फ्रेंड नाम है, फ्रेंड बात कर रहा है। नहीं, अब जाओ कहाँ से? वो तो सब बंद कर दिया है। उनकी लड़की ने उनको हेलो। हेलो। अरे यार, तो गाइस अवॉइड द बैकग्राउंड नॉइज बिकॉज काम चल रहा है। क्या गाइस यश को दिख नहीं रहा है। ऐसा ना हो मैं हेलो यहाँ अक्षर। स्नैपिंग करने हेलो। बैठा। हेलो गाइस, ऐसा नहीं हो मैं यहाँ स्नाइपिंग करने बैठा, यश ने पीछे से मेरे में लगा दिया हेडशॉट। पीछे से क्या लगा दिया? हेडशॉट। मेरे में लगा देना तुम्हारे। अरे मेरा फ्रेंड है ना फोन पे, फ्रेंड से बात कर रहा हूँ ना। कितने फ्रेंड से बात होती है? तेरी बैटरी लो हो गई यश, तेरी बैटरी लो हो गई क्या? यश पूरी जिंदगी हो जाएगी, तू मुझे ढूंढ नहीं पाएगा।
यश यार उड़ता पवन हिलता जमीन है। देखा नूब, यश एक नंबर का नूब है। तो गाइस मतलब हाइड एंड सीक में आपने देख ही लिया यश कितना बड़ा नूब है। उड़ता पवन है। तो गाइस ये रहा यश। गाइस आप देख ही सकते हैं कितना बड़ा नूब है ये। बेटा तेरे तुम्हारे पिछवाड़े में से गोली बजाएंगे। गाइस फोन आया, यहाँ का तो फोन आ गया है गाइस। हेलो हेलो हाय। अक्षर। हाँ यश हाँ मैं ये बोल रहा हूँ कि मुझे मारे मत। मैं ठीक है तो सोशल जोन में चल टैक्सी टैक्सी खेलते हैं। नहीं अभी नहीं, तो मैं इधर ही हूँ। रुके रहना, तू ये ऊपर से आजा मेरे पास, मेरे साथ आजा। इधर हूँ मैं, जहाँ पे ग्रेनेड मिलते हैं ना वहाँ पे। फ्लैश बैंक कहाँ मिलते हैं? फ्लैशबैक भी पता है और ग्लोबल भी। ग्लू वॉल तो मुझे भी पता है। ये जो नहीं है डब्बा, अरे वैसा ही डब्बा गोली होता चला है। रही हूँ मैं, गोली चला रही हूँ। पहले साइलेंसर निकाल देता हूँ। आ रही आवाज? आ तो रही है। जल्दी आ। अरे मारे मत। AWM का हेडशॉट बजाने वाला था तेरे पे। जल्दी आ इधर। अरे पागल इंसान। ए गंदे। तूने मुझे परेशान कर दिया ना, माइक पे बात करना। हाँ तो आना और माइक इधर आ, पे। जल्दी आ। और इधर से ग्रेनेड ले, मारना मत, मारे मत। बट ये तू वो कस्टम कब खिलाएगा? अभी तो मेरे को पता नहीं यार, वो रूम फुल दिखा रही है। अभी मारना मत, मारना मत। ठीक है इधर हूँ मैं, जहाँ पे गोल मिलती है ना वहाँ पे हूँ। मैं तो ग्रेनेड के पास आ गया। वो फ्लैशबैक लेना है, फ्लैशबैक। हाँ फ्लैशबैक लेना है। ले लिए ग्रेनेड? हाँ ले लिए। ले लिए ना? अरे मारे मत ना। सीधा हेडशॉट। हेडशॉट सीधा। माइक पे बात कर, नहीं तो तेरा माइक बंद है शायद तक। हाँ बंद है। ओ भाई तू सामने से मार रहा, मुझे साइड से पड़ी। इधर आ, फ्लैशबैक की जगह मैं बताता हूँ। जल्दी आ, मारना मत। और मैं भी तेरे को नहीं मारूंगा। ठीक है जल्दी आ। ये गराज है ना अपना, छोटा सा गराज। हाँ इधर आ। भगते भगते आ रहा हूँ। तो गाइस अब आपको मेरी आवाज़ नहीं सुनाई देगी बिकॉज मैं माइक खोल रहा हूँ। ठीक है। हेलो यश कहाँ है तू? गराज। मैं तो गराज पे गोल गोल घूम रहा हूँ। अब मेरे को समझ आया गराज तो किससे समझ रहा है। कैसे?
नहीं, जहाँ ग्लू वॉल मिलती है मैं वहाँ हूँ। जल्दी आ, इधर आ, जल्दी इधर मेरे पीछे आ, मारना मत, ठीक है। आजा मेरे पीछे और माइक पे बात कर। हाँ हेलो, हेलो, देख मैं तेरी मरी हुई बॉडी को कितना मार रहा हूँ। ये रहा। पापा मांग रहे मेरा फोन। अरे जाओ देखे आओ। ये तो रहा ना। ए यश, ग्रेनेड फाइट करें। यश ग्रेनेड फाइट करें अपन। ए यश चल मेले वेपन फाइट करते हैं, मेले वेपन फाइट करते हैं, आजा। डर गया यश, डर गया। फ्लैशबैक इधर है। हेलो अक्षर। हेलो, अबे मेले वेपन फाइट करते हैं, आजा। चल यश अपन फाइट करते हैं, फाइट करते हैं यश अपन। देखते हैं कौन किसको कितनी बार मारता है। क्या नानी? हाँ नानी। यश मैं आया 2 मिनट। हाँ नाना। तो कितने घंटे बात करते हो अपने फ्रेंड से यार? क्यों? पढ़ाई लिखाई की बात खत्म होती है। यश तू कहाँ गया? हेलो, यश तू कहाँ पर है? तो गाइस मेरा फ्रेंड यश अब जा चुका है, तो अपन भी चलते हैं। अरे हाँ गाइस, ये हम कर रहे थे ट्रेनिंग एरिया में। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।